गोपियों ने श्री कृष्ण से प्रेम किया है, आज लोग कहते हैं हम भी प्रेम कर रहे हैं। प्रेम में और प्यार में बहुत अंतर है। प्रेम में आंसू बहते हैं और प्यार में खून बहता है। इस समय जो अंधी दौड़ चल रही है ना, ये प्यार वालों की, उसमें खून बह रहा है। जब तक भोगेच्छाएं पूरी हुई तब तक तो खूब आदर किया, और जिस दिन भोगेच्छाएं शांत हो गई उस दिन जिसके साथ 7 फेरे लिए हैं उसी का वध कर रहे हैं। प्रेम इतना पवित्र शब्द है। कबीरदास जी कहते हैं, पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भयो न कोई, ढाई अक्षर प्रेम के पढ़े सो।